हेलो दोस्तों, नमस्कार। जय आदिवासी जय जवान। मैं शर्मा आ रही हूँ। और दोस्तों जरा गौ खराब हो रही कर कमेंट में आवलो है ना कि तार का है भैया कहती मैं कहलो कि मारे गौ खराब हो रही यार, कई करे खांसी सर्दी हो गई दोस्तों है ना। एक दोस्तों में से कहा दवा देखा लूँ कि नमक खाजी करें, और दूसरे भी देखा ले कहा कि हवित दूध है ना गो गरम करें पीजी करें देखा लो दोस्तों। तो मैं चो पीदलो नमक भी खा लो तो थोड़ा घना में से कहा मतलब हमें वार आवाज आवे 4-5 दाड़ा से आवाज़ नहीं निकलती मारे गवा से दोस्तों। अशोक खुदान भी हो जाए कभी भी है ना कि यो जरूर खाजी एने दोस्तों भी फोन लगा लो चौबी का देखाड़ो कत होतु बाकी कैसे बराबर बात नहीं का नेटवर्क बना नहीं तो अगर चु वही देखाड़ से कि मैं तुम काजे सब देखाड़ीस है नहीं। और दोस्तों मैं आज जरा कसु बाहर हतलु देख ले नज़ारा जरा खाई खुदरे खुदरे नसलु है नहीं खुदरू है इनको झाड़ है दोस्तों जामने खेत गुण दोस्तों मार लो जरा टाइम भी है काजे जोड़े पड़ने मार बाकी मार पास समय कम होता दोस्तों। तुम कहीं क्या देखाड़ो गौ खराब होते दोस्तों कहीं दूसरी घड़ी कहीं देखाड़ दो तुम समझी नहीं आसे कि रमेश भाई परेशानी चल रही थोड़ी घनी कहीं लेके चल रहे दोस्तों। कपड़ा तक नहीं बदला था दोस्तों। असी है रही मुसीबत दोस्तों। ये मुसीबत अपन का दूर करना से ऐसा हाथ जोड़ी तुम्हारे से निवेदन से कि अपना वारला दहाड़ा आई जासे आवना जो करें दोस्तों। आखिर आशीर्वाद से एने लाइक सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करो एने वीडियो जरूर करो दोस्तों शेयर में कहीं अपना वारला दहाड़ा आवना दे दोस्तों। एक दूसरे अपन मदद करसु कि आवश्य वारला दहाड़ा अगर अपन मदद नहीं कर जाए तो अपना वारला दहाड़ा नहीं आवे कहीं अपना सीखी दहाड़ा से कहीं अपने एक दूसरा मदद कर जाए नहीं वारला दहाड़ा अपना आवे नहीं और अपन का एक दूसरा मदद जरूर करना है कि दहाड़ा अपना वारला आवश्य दोस्तों। आप लोग कहे कि नहीं कि एक दूसरा मदद करो कहे दोस्तों। असम में से कहा तुम्हारी मदद से तुम्हारा आशीर्वाद से ना तुम्हारा सपोर्ट से तुम हर वीडियो में से सपोर्ट करे दोस्तों। इन वीडियो में तुम सपोर्ट करो है नहीं है वीडियो वाला लगे दोस्तों मैंने कहीं तुम कहीं जी दवा देखा लो चे मतलब मैं गौ खराब हरी करी कोई कि तेरी भी आमा मतलब कमेंट कही कहे मालूम रही थी कि मारा गौ खराब थे दोस्तों। तो वजह से मैं वार वार वीडियो बना तुम्हारे जो नहीं लातु ये दोस्तों। और आप मिलसो हमें अगला वीडियो में कहते यार वाहने है नहीं वीडियो में तुम बने रहो वाहना में मार दोस्तों एक कही रही कि गाना बनाने जाने से करें तेना मैं गाना वीडियो डाल तुम्हारे पास जाना था हम कहा परसुत है ना दोस्तों। बाय बाय तब तक के लिए याद है और दोस्तों।